नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे अस्तागाइन डीएक्स साइरप के बारे में। अस्तागाइन डीएक्स साइरप एक ड्राई कप साइरप है। इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथार्फिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनरामाइन और फेनरामाइन हाइड्रोक्लोराइड होता है। ये मैनकाइंड कंपनी का आता है 100 ml में। इसकी 103 रुपये MRP है। ये स्पेशल खांसी के लिए रहता है, बड़े के लिए, बच्चों के लिए नहीं है। ये बड़ों के लिए खांसी की दवा है। सूखी खांसी, बलगम, फॉर ड्राई कप ओनली। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।